Hello students, so we were doing the chapter control and coordination and control and coordination वाले chapter में हम movements basically the coordination and plans पढ़ रहे थे. उसमें we have read about the nastic movements. Now our topic is the tropic movements. Movement due to growth. Tropic movements होती है वो growth movement होती है and वो किसी direction में होती है. The movement of a plant organ towards or away from a stimulus is known as tropism. Towards or away from a stimulus is known as tropism. Since the tropic movements are slow, the stimulus needs to be continued for a long time for effects to be noticed. As we know, कि जो tropic movements हैं वो growth movements हैं and growth है वो तो चाहे प्लांट्स में हो रही है चाहे एनिमल्स में हो रही है. विद द साइज द ग्रोथ का जो एक्सटेंट है एक्सटेंट अप टू विच ग्रोथ इज हैपनिंग वो कम हो जाता है. सिंस द ट्रॉपिक मूवमेंट्स आर स्लो द स्टिमुलर नीड टू बी कंटिन्यूड फॉर लॉन्ग टाइम फॉर इफेक्ट्स टू बी नोटिस्ड. इसलिए अगर हमें कोई ट्रॉपिक मूवमेंट को नोटिस करना है एक्सपेरिमेंट करना है तो वी हैव टू प्रोवाइड the growth for the stimulus for the longer time period. The first thing in that is the phototropism. The movement of plant parts today towards or away from light is termed as phototropism. Agar plant ki jo movement hai wo light ki taraf ho rahi hai towards or away. It may be positively towards light or negatively towards light. So that tropism is known as phototropism. It may be considered as a negative phototropism or positive phototropism because shoots of most plants grow towards the source of light. It is termed as positive phototropism. Roots grow away from light, hence they are negatively phototropic. Shoots hain jo bahut sare plants ki they grow towards the light and thus they are known as the positively phototropic. जो रूट्स है दे ग्रो अवे फ्रॉम द लाइट एंड हेंस दे आर नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक. द मूवमेंट ऑफ प्लांट ऑर्गन्स इन रिस्पॉन्स टू ग्रेविटी इज टर्म्ड एज जियोट्रॉपिज्म. अब कोई भी प्लांट की अगर मूवमेंट है ग्रेविटी की तरफ तो उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम बोलते हैं जियोट्रॉपिज्म. ट्रॉपिक मूवमेंट कौन सी मूवमेंट होती है ग्रोथ मूवमेंट होती है. ट्रॉपिक मूवमेंट ने फर्स्ट जो हमने ट्रॉपिज्म पढ़ा वो था फोटोट्रॉपिज्म. शूट इज पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक एंड रूट इज नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक. नाउ इज जियोट्रॉपिज्म. जियोट्रॉपिज्म में द मूवमेंट ऑफ प्लांट ऑर्गन्स इन रिस्पॉन्स टू ग्रेविटी इज टर्म्ड एज जियोट्रॉपिज्म. जियो मीन्स अर्थ. अर्थ के अंदर क्या होती है ग्रेविटी होती है. तो ग्रेविटी की तरफ या कोई भी चीज जब नीचे की तरफ जाएगी तो उसको हम क्या बोलेंगे जियोट्रॉपिज्म. Roots are positively geotropic because they grow in the direction of gravity. Roots are positively geotropic while shoot is negatively geotropic. Now ye phototropism and geotropism ka ek contradictory ek opposite word aa gaya. Dekho positive phototrophy. Theek hai एंड नेगेटिव जियो ट्रॉफी. कौन है पॉजिटिवली फोटोट्रॉफिक एंड नेगेटिवली जियोट्रॉफिक ये कौन है. दैट इज द शूट. आंसर इज शूट. अब देखो लेट मी राइट इट अगेन कि पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक एंड नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक. व्हाट इज दैट. दैट इज रूट. ठीक है इसका आंसर क्या आएगा. इसका आंसर होगा रूट. थस जियोट्रॉपिज्म इज मूवमेंट टुवर्ड्स द अर्थ. Photo means light, tropism means growth movement, and phototropism means
ग्रोथ मूवमेंट टुवर्ड्स द लाइट. रूट्स क्योंकि लाइट डार्क में ग्रो करते हैं तो दे आर नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक. एंड जो शूट है वो ऊपर की तरफ जो ग्रो करती है तो दैट इज पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक बट नेगेटिवली जियोट्रॉपिक. द मूवमेंट ऑफ प्लांट ऑर्गन्स इन रिस्पॉन्स टू ग्रेविटी इज टर्म्ड एज जियोट्रॉपिज्म. रूट्स आर पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक because they grow in the direction of gravity. The shoot grows upwards, that is against gravity and hence negatively geotropic. Okay, now thigmotropism. Thigmo jo word hai that is used for the touch. Tropism matlab growth movement. Ab dekho agar koi bhi cheez hai physical contact touch hai na. Touch can be through a living towards a living thing or towards non-living thing. The movement of plant organs in response to stimuli caused by physical contact with solid object is termed as thigmotropism. Weak-stemmed plants use twining stem and tendrils to climb on other plant objects which provide them support. Ab dekho. थिग्मोट्रोपिज्म की बात कहाँ पे आ जाती है. जो वीक स्टेम्ड प्लांट्स हैं, बेसिकली जिनकी स्टेम वीक है वो वाले प्लांट्स ट्विनिंग स्टेम्स एंड टेंड्रिल्स की हेल्प से दूसरे स्टेम्स के ऊपर चढ़ने की कोशिश करते हैं. ठीक है, तो ये क्या हो गए, पॉजिटिवली थिग्मोट्रोपिक. ऑन द अदर हैंड अगर हम नॉर्मली बात करते हैं हमारे सेल्स की, कोई भी सेल्स है दे आर negatively thigmotropic. या फिर हम छुई मुई की बात कर लेते हैं. छुई मुई also shows जो touch me not plant होता है mimosa basically. उसमें क्या होता है कि अगर हम touch करते हैं तो वो क्या कर देता है अपने shrink कर जाता है, contract हो जाता है basically. That is also negative thigmotropism की जहां पे हमने touch किया उससे वो दूर होने की कोशिश कर रहा है. ठीक है, negative thigmotropism. But जो क्लाइंबर्स होते हैं, वीक स्टेम जो प्लांट्स होते हैं ना, वो सहारा लेना चाहते हैं, उनको हम क्लाइंबर्स बोलते हैं. वो क्लाइंब करते हैं दूसरे प्लांट्स के ऊपर. तो बेसिकली दीज आर क्लाइंबर्स. क्लाइंबर्स आर ऑलवेज पॉजिटिवली थिग्मोट्रोपिक. नाउ हाइड्रोट्रोपिज्म. हाइड्रोट्रोपिज्म क्या चीज है. हाइड्रो मीन्स वॉटर. द मूवमेंट ऑफ प्लांट ऑर्गन्स इन रिस्पॉन्स टू वॉटर इज टर्म्ड एज हाइड्रोट्रोपिज्म. हाइड्रो मीन्स वॉटर, ट्रॉपिज्म मतलब ग्रोथ. तो हाइड्रोट्रॉपिज्म तो बेसिकली पॉजिटिव ही होता है. कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म प्लांट बेसिकली ऐसा नहीं जाना गया जो पानी से दूर भागे. बिकॉज इवेंचुअली द लाइफ वॉज स्टार्टेड इन द वॉटर एंड वॉटर इज द बेसिक नीड दैट इज नीडेड टू सस्टेन लाइफ. रूट्स ग्रो टुवर्ड्स द सोर्स ऑफ मॉइस्चर एंड हेंस आर पॉजिटिवली हाइड्रोट्रॉपिक. केमोट्रॉपिज्म. The movement of plant organs in response to chemical stimulus is called chemotropism. अब देखो कोई भी chemical लगा लो, chemical की help से अगर growth हो रही है towards or opposite to the chemical, that is the chemotropism. इसमें हम example पढ़ चुके हैं. Okay, reproduction chapter में पढ़ेंगे. अभी आपने पढ़ा नहीं है, वो 11th class में पढ़ा था. Okay. Pollen grain. देखो when plant part grows towards the chemical response it is called positive chemotropism. For example pollen tubes grow towards the sugary substance secreted by stigma of the flower. हम बात करते हैं pollen grain की. Pollen grain से क्या बनती है, pollen tube. और जब पॉलन ट्यूब बन जाती है तो पॉलन ट्यूब में से मेल गैमीट्स क्या करते हैं, बाहर निकलते हैं. मेल गैमीट्स बाहर निकल के फर्टिलाइजेशन करते हैं. नाउ पॉलन ट्यूब को ट्रिगर करने के लिए एक केमिकल चाहिए. दैट केमिकल इज सिक्रीटेड बाय स्टिग्मा ऑफ द फ्लावर. ठीक है,
जिस साइड पे वो केमिकल सिक्रीट होता है उस साइड पे बेसिकली पॉलन ट्यूब या पॉलन ग्रेन ग्रो करना शुरू करता है, तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं, पॉजिटिव केमोट्रोपिज्म। तो पॉलन ग्रेन जो है वो पॉजिटिवली केमोट्रोपिज्म शो करता है। Now, हम बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज की जो है हॉर्मोन्स। हॉर्मोन सबके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, आइदर प्लांट्स और एनिमल्स। द प्लांट हॉर्मोन्स आर नोन एज फाइटो हॉर्मोन्स। प्लांट हॉर्मोन्स कंट्रोल सम एस्पेक्ट्स ऑफ ग्रोथ ऑफ प्लांट्स सच एज सेल डिविजन, सेल एनलार्जमेंट एंड सेल डिफरेंशिएशन। हॉर्मोन्स है जो वही कंट्रोल करते हैं कि प्लांट्स में क्या होने वाली है, कौन सी टाइप की ग्रोथ होने वाली है। ठीक है, ओके। अगर प्लांट पार्ट्स की बात करें तो दीज आर ऑक्सिन्स, जिबरलिन, साइटोकाइनिन, एब्सेसिक एसिड। ठीक है, फोर टाइप्स ऑफ बेसिकली हमारे हॉर्मोन्स। प्लांट्स में जो ऑक्सिन्स हैं, ऑक्सिन्स क्या करते हैं, ग्रोथ ऑफ द प्लांट को इंक्रीज करते हैं। ठीक है, ऑक्सिन्स आर ए फॉर टिप। टिप का मतलब क्या होता है, टिप इज इक्वल टू एपेक्स। टिप का मतलब होता है एपेक्स, आइदर रूट टिप है या शूट टिप है, उसको हम क्या बोलेंगे, एपेक्स बोलेंगे। तो आप कैसे याद रख सकते हो इस चीज को, ए फॉर ऑक्सिन, ए फॉर एपेक्स। तो ऑक्सिन वो वाले हार्मोन है जो ग्रोथ के ऊपर, जो ग्रोथ करते हैं टिप के ऊपर। ठीक है, द हार्मोन्स बेसिकली विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ग्रोथ आर द टिप ऑफ द प्लांट। ठीक है, आइदर द रूट टिप or the shoot tip. They are secreted by cells present in the tip of stem and root. Synthetic auxins are used in horticulture. So, hum auxins ko synthetically grow karke hum kya kar sakte hain, apne fayde ke liye use kar sakte hain. Horticulture hamara kya hota hai, horticulture ek aisa hamara you know branch hai, branch of science hai jahan pe hum bahut sare agricultural plants cultivate karte hain. तो हॉर्टिकल्चर में हम ऑक्सिन्स को यूज करके किसी भी प्लांट की ग्रोथ को क्या कर सकते हैं, ट्रिगर कर सकते हैं। नेक्स्ट थिंग इज जिबरलिन। जिबरलिन्स क्या करते हैं, सेल डिफरेंशिएशन करते हैं ऑक्सिन्स की प्रेजेंस में। ऑक्सिन तो ऑब्वियसली प्लांट में प्रेजेंट है। ठीक है, तो देखो जैसे कि शुरू में एक प्लांट क्या होता है, एक जायगोट होता है, जायगोट एम्ब्रियो फॉर्म करता है। ठीक है, फिर एम्ब्रियो में हमें पता होता है कि एक रेडिकल है एंड एक क्या है, प्लूम्यूल है। प्लूम्यूल से क्या है, ओके मैं आपको लिख के बताती हूँ, दैट हमारा जो एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो, एम्ब्रियो इज हैविंग टू पार्ट्स, द रेडिकल एंड द प्लूम्यूल। ठीक है, शुरू में तो एक सेल होता है ना, एक सेल से पूरा एम्ब्रियो बनना शुरू होता है। एक सेल से ही रेडिकल बना है, एक सेल से ही प्लूम्यूल बना है। मतलब एक सेल फर्स्टली माइटोसिस करता रहता है, माइटोसिस करता रहता है, फिर वो डिफरेंशिएट होना शुरू करता है। कई पार्ट्स है जो उसके वो कॉटिलेडन्स बनाते हैं, कई पार्ट्स है उसके रेडिकल बनाते हैं, कई सेल्स होते हैं जो वो प्लूम्यूल बनाते हैं। तो रेडिकल इज अ पार्ट जहां से स्टेम बेसिकली शूट, सॉरी रूट, आर फॉर रेडिकल, आर फॉर रूट, रूट अराइजेस एंड उसका ऑपोजिट क्या है हमारा, प्लूम्यूल। प्लूम्यूल से क्या करती है, शूट अराइज होती है, शूट अराइजेस। ठीक है, तो ये सेल डिफरेंशिएशन को, सेल डिफरेंशिएशन मतलब सेल स्पेसिफिकेशन को एनहांस करते हैं कि कौन सा सेल हमारा रूट बनने वाला है, कौन सा सेल लीफ बनने वाला है, कौन सा सेल स्टेम बनने वाला है। तो जिबरलिन का ये फंक्शन होता है। सीड डॉर्मेंसी को ब्रेक कर देते हैं। देखो, सीड का एक डॉर्मेंट पीरियड होता है जिसको हम बोलते हैं जुविनाइल पीरियड, कि सीड अभी प्रिपेयर नहीं है प्लांट बनने के लिए, है ना, उसको डॉर्मेंसी बोलते हैं। वो डॉर्मेंसी ब्रेक करनी पड़ती है। वो डॉर्मेंसी कैसे ब्रेक होती है, फेवरेबल टेम्परेचर कंडीशंस, एंजाइम्स वगैरह। तो जिबरलिन एक ऐसा हार्मोन है जो मतलब कि डॉर्मेंट सीड्स को भी जर्मिनेट करवा सकता है। और क्या करता है, इलोंगेशन। ये एक बहुत ही ज्यादा इम्पॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ जिबरलिन, कि ये सेल इलोंगेशन करता है। जिबरलिन खुद एक सबसे बड़ा, सबसे लंबा, लॉन्ग हार्मोन है ना, लॉन्गेस्ट नेम है बेसिकली हार्मोन्स में। ऑक्सिन्स भी छोटा है कंपैरेटिव टू जिबरलिन, साइटोकाइनिन का नाम भी छोटा है। तो जिबरलिन का खुद का नाम इतना बड़ा है, लॉन्ग है, तो वो क्या करता है,
elongation of the cell में basically help करता है, elongation. ठीक है, अब अगर आप किसी भी प्लांट को जिबरलिन प्रोवाइड कर दोगे तो आपको पता चलेगा कि उसकी हाइट बहुत ज्यादा लंबी हो रही, मतलब शूट हाइट बेसिकली इंक्रीज करने में हेल्प करता है. नेक्स्ट थिंग इज साइटोकाइनिन. साइटोकाइनिन प्रमोट सेल डिविजन. साइटोकाइनिन, साइटोकाइनेसिस, हमारे पास एक वर्ड होता है, आपने नाइन्थ क्लास में सुना होगा, इसका नाम होता है साइटोकाइनेसिस. साइटोकाइनेसिस का मतलब क्या होता है? सेल डिवीजन. कैरियोकाइनेसिस का मतलब होता है न्यूक्लियर डिवीजन. तो अल्टीमेटली जब सेल डिवाइड करता है उसको हम साइटोकाइनेसिस बोलते हैं. तो साइटोकाइनिन इस वर्ड से बहुत ज्यादा रिजेंबल कर रहा है. थस साइटो का मतलब होता है सेल, काइनिन का मतलब होता है डिवीजन. साइटोकाइनिन आर दोज हॉर्मोन्स और दोज मॉलिक्यूल्स दैट हेल्प इन डिवीजन ऑफ सेल. ओके, सेल डिवीजन को इंक्रीज करते हैं. देन इट डिलेज एजिंग ऑफ लीव्स. जो लीव्स है वो मुरझानी शुरू कर जाती है, झड़नी शुरू कर जाती है, उसको क्या करता है? डिले करता है. ठीक है, किसी भी चीज में, किसी भी पार्ट ऑफ द ऑर्गन में, चाहे वो प्लांट है चाहे एनिमल है, अगर सेल डिविजन हो रही है ना तो उसकी एज क्या है? वो बढ़ती है. अगर हमारा कोई भी पार्ट है डेड हो जाता है तो हम उसको मालिश करते हैं. मालिश करने से क्या होता है? बेसिकली ब्लड सर्कुलेशन बढ़ती है. ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने से क्या होगा कि सेलुलर डिविजन बढ़ेगी उस पार्ट में. इसीलिए क्या है? एजिंग पे इफेक्ट पड़ता है. तो एजिंग क्या होती है? डिले होती है. साइटोकाइनिन्स आर दोज हॉर्मोन्स दैट डिले द एजिंग. प्रमोट ओपनिंग ऑफ स्टोमेटा. जो साइटोकाइनिन्स है बेसिकली दीज प्रमोट द ओपनिंग ऑफ स्टोमेटा. स्टोमेटा ओपन करने में साइटोकाइनिन्स क्या होते हैं? हेल्पफुल होते हैं. मतलब कि अगर स्टोमेटा हमारे खुलते नहीं है प्रॉपरली, अगर साइटोकाइनिन की कमी होगी ना तो प्लांट में एक नेचुरल प्रोसेस होता है स्टोमेटा ओपनिंग का, उस पर इफेक्ट पड़ेगा. और दिन में स्टोमेटा ओपन नहीं हो पाएंगे जिसकी वजह से गैसेस एक्सचेंज प्रॉपर नहीं हो पाएगा. गैसेस एक्सचेंज अगर प्रॉपर नहीं हो पाएगा तो अल्टीमेटली क्या है? लीव्स डाई करना शुरू कर जाएंगे. अगर देखो हमारा कोई नाक बंद कर दे, हम सांस नहीं ले पाएंगे, सांस नहीं ले पाएंगे तो मर जाएंगे. वैसे ही हर लीफ के ऊपर स्टोमेटा होता है. जो लीफ, जो वाली लीफ सांस नहीं ले पाएगी, गैस एक्सचेंज नहीं कर पाएगी, वो क्या कर जाएगी? मर जाएगी. अल्टीमेटली लीव्स झड़नी शुरू हो जाएंगी. लीव्स होती बहुत सारी है बट अगर झड़नी शुरू कर जाए तो मे बी वो सारा प्लांट ही झड़ के बिल्कुल लीफलेस हो सकता है. तो दैट इज अ बिग थिंग. प्रमोट फ्रूट ग्रोथ. तो हमारा जो साइटोकाइनिन होता है वो फ्रूट्स की ग्रोथ को भी, देखो साइटोकाइनिन सेल डिवीजन को एनहेंस करता है. सेल डिवीजन को एनहेंस करता है तो अल्टीमेटली हर चीज में ही सेल डिवीजन होनी है, इसलिए वो हर चीज में ही रिस्पॉन्सिबल है. नाउ एब्सिसिक एसिड. देखो हमारे तीन हॉर्मोन्स थे, ऑक्सिन, जिबरलिन, साइटोकाइनिन. इसको आप AGC, AGC की शॉर्ट फॉर्म से याद कर सकते हो. ठीक है, और एब्सिसिक एसिड की शॉर्ट फॉर्म क्या होती है? AA. नाउ अब आपको एक चीज बताती हूँ, जो है AGC एंड AA. AGC मतलब ऑक्सिन, जिबरलिन एंड साइटोकाइनिन, दीज आर द ग्रोथ हॉर्मोन्स. ठीक है, बट एब्सिसिक एसिड इज द इनहिबिटरी हार्मोन. इट प्रमोट्स डोरमेंसी इन सीड्स एंड बर्ड्स. इट प्रमोट्स क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा. देखो अगर स्टोमेटा ओपन ही रहेंगे तो भी हमारा नुकसान होगा. तो एक तो ऐसा हार्मोन होना ही चाहिए जो तीनों के एंटी काम कर रहे हैं. ठीक है, क्योंकि देखो आपको पता है कि सपोज करो चावल है या वीट है, ये दोनों की फसल है, जो अगर इनकी हाइट बहुत ज्यादा लंबी होने लग गई तो हम इसको काटेंगे कैसे, है ना? और हमें पता है कि हाइट अगर ग्रो कर रही है तो उसमें एनर्जी यूज अप हो रही है. सो अल्टीमेटली वी डू नॉट वांट टू ग्रो द हाइट ऑफ अ प्लांट अप टू वन एक्सटेंट. एक एक्सटेंट तक हम ग्रो करना चाहते हैं लेकिन उसके बाद हम ग्रो नहीं करना चाहते उसकी हाइट को. ठीक है, Thus, abscisic acid is important hormone as it is inhibitory in function. It promotes wilting and falling of leaves. देखो autumn के season में leaf fall होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमने पढ़ा था excretory substances जो है plants अपनी leaves में ही store करते हैं, तो leaves का fall होना and wilt होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. Detachment of flowers and fruits from the plants is due to abscisic acid. अब देखो fruits हैं, है ना,
फ्रूट्स पकने के बाद डिटैच ही नहीं होंगे तो फ्रूट्स का क्या फायदा है ना, पकने के बाद जो अपने आप गिर जाते हैं फ्रूट्स है ना, वो हम उठा के यूज कर सकते हैं। तो ये भी जो है एब्सोसिक एसिड की वजह से ही होता है। देखो जो ग्रोथ हॉर्मोन्स हैं वो भी जरूरी है, बट ऑन द अदर हैंड अदर आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। जो इनहिबिटरी हॉर्मोन है वो भी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसे है कि अगर प्लांट अपनी ग्रोथ पे ध्यान दे रहा है ना तो वो फ्रूटिंग पे ध्यान नहीं दे पाएगा, ठीक है, तो उसके फ्रूट्स उसके इतनी अच्छी क्वालिटी के नहीं होंगे। अगर वो अपनी एनर्जी सेव करके रखेगा, ग्रोथ मतलब कि जितनी चाहिए उतनी ही करेगा, लिमिटेड ग्रोथ करेगा, तो वो प्रॉपर क्या है, प्रॉपर फ्लावरिंग एंड फ्रूटिंग कर सकता है। नाउ ऑन द अदर हैंड देयर आर द हॉर्मोन्स ऑफ एनिमल्स। बेसिकली एनिमल्स में कौन कौन से हॉर्मोन्स होते हैं, उनके क्या फंक्शन होते हैं, एंड अगर वो हॉर्मोन बढ़े या कम हो जाए तो उससे क्या डिसऑर्डर हो सकता है। एड्रेनालिन, एड्रेनालिन इज प्रोड्यूस्ड बाय एड्रेनल ग्लैंड्स, ठीक है, आप पहले इसका नाम याद करो, हम इसको डायग्राम के थ्रू भी करेंगे। एड्रेनालिन इज प्रोड्यूस्ड बाय एड्रेनल ग्लैंड्स। एड्रेनालिन प्रिपेयर द बॉडी फॉर फाइट एंड फ्लाइट मैकेनिज्म, जो हमारी दिल की धड़कन तेज हो जाती है भागने के टाइम, ठीक है, जब हमें डर लगता है तो हमारे दिल की धड़कन तेज हो जाती है, हम भाग सकते हैं तेज, है ना। तो ये सब काम कौन करता है, एड्रेनालिन करता है। एड्रेनालिन के प्रोड्यूस होने के साथ साथ हमारा सारा मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है, हम ज्यादा से ज्यादा एनर्जी यूज करते हैं एंड भाग सकते हैं, ठीक है, इजिली। इसीलिए दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट हॉर्मोन। नेक्स्ट हॉर्मोन इज थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन इज सेक्रेटेड बाय थायराइड ग्लैंड। इट रेगुलेट्स कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन एंड फैट मेटाबॉलिज्म। देखो मेटाबॉलिज्म अगर प्रॉपर नहीं होगा तो हमें नुकसान हो सकता है। क्यों नुकसान हो सकता है, क्योंकि जो हम खा रहे हैं वो अगर मेटाबोलाइज ही नहीं कर रहा है, वो वैसे के वैसे ही जस्ट आउट हो रहा है, तो हमें खाने का क्या फायदा हुआ। इसलिए इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम खा सके, हम खा तो रहे हैं लेकिन मेटाबोलाइज कर सके, मेटाबोलाइज करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो थायराइड ग्लैंड का क्या होता है, देखो थायराइड ग्लैंड अगर कम हो जाता है, ओके, थायराइड ग्लैंड अगर कम हो जाए, थायरॉक्सिन जो है हमारा हार्मोन वो कम हो जाता है, तो हमें हो जाता है गोइटर, ठीक है, और अगर ज्यादा हो जाते तो हमें हो जाता है क्रिटिनिज्म। गोइटर में क्या होता है, बंदे या कोई भी इंसान है वो मोटे होने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। क्रिटिनिज्म में क्या होता है कि वो बहुत ज्यादा पतले होने शुरू हो जाते हैं। अगर थायरॉक्सिन ज्यादा सिक्रेट होगा तो हमारी बॉडी मेटाबोलाइज करती रहेगी और हमारा मतलब कि सारा का सारा जो बॉडी सब कुछ है बेसिकली वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इट इंक्रीजेस बेसल मेटाबॉलिक रेट, ऑब्वियसली इंक्रीज करता है बेसल मेटाबॉलिक रेट को, तो ये थायरॉक्सिन हार्मोन सिक्रेट करता है। इट रेगुलेट्स बॉडी ग्रोथ सच एज ऑसिफिकेशन ऑफ बोन्स एंड मेंटल डिवेलपमेंट। दिमाग इससे तेज होता है और रेगुलेट करता है, लेकिन सब कुछ देखो एक लिमिट में होना चाहिए, कम भी नहीं होना चाहिए, ज्यादा भी नहीं होना चाहिए। कम होने से भी प्रॉब्लम होने वाली है और ज्यादा होने से भी प्रॉब्लम होने वाली है। तो थायरॉक्सिन से रिलेटेड ये डिसीजेज है गोइटर, क्रिटिनिज्म एंड ऑप्थैल्मिक गोइटर। देखो बोन्स की डिवेलपमेंट को क्या है वो इंक्रीज कर रहा है ना, तो अगर थायरॉक्सिन थायराइड ग्लैंड कम काम करेगा, थायरॉक्सिन जो हॉर्मोन्स है वो कम काम करेंगे, तो हमें बोन्स में प्रॉब्लम आएगी, उसको बोलते हैं ऑप्थैल्मिक गोइटर। अगर वैसे ही कम सिक्रीट हो रहा है तो सिंपल गोइटर, अगर ज्यादा हो रहा है, ज्यादा सिक्रीट हो रहा है तो वो क्रिटिनिज्म। ग्रोथ हार्मोन सिक्रीटेड बाय इंटीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड। ग्रोथ हार्मोन इज द हार्मोन दैट इज सिक्रीटेड बाय पिट्यूटरी ग्लैंड एंड इट इज एसेंशियल फॉर नॉर्मल ग्रोथ। अगर ग्रोथ हार्मोन ज्यादा सिक्रीट हो रहा है तो क्या कर रहा है, जियांटिज्म, ठीक है, कोई बहुत ज्यादा ग्रो कर जाएगा अगर वो ज्यादा सिक्रीट होगा। अगर नहीं ग्रो कर रहा है प्रॉपर अमाउंट में, लिमिट से कम ग्रो कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, कोई भी स्टूडेंट कोई भी बंदा है वो क्या रह जाएगा, ड्वार्फ रह जाएगा। द नेक्स्ट हार्मोन इज इंसुलिन। इंसुलिन रेगुलेट्स द ब्लड ग्लूकोज लेवल। ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को कंट्रोल कौन करता है, इंसुलिन करता है। इसको सिक्रीट कौन करता है, पैनक्रियास। ये डायबिटीज मेलिटस, अगर इंसुलिन नहीं होगा तो डायबिटीज मेलिटस नाम की चीज हो जाएगी,
जो नॉर्मल शुगर जिसको हाइपरग्लाइसीमिया बोलते हैं. टेस्टोस्टेरोन सिक्रेटेड बाय टेस्टिस इन मेल्स, ठीक है, एंड एस्ट्रोजन सिक्रेटेड बाय ओवरीज इन फीमेल्स. टेस्टोस्टेरोन एंड एस्ट्रोजन है जो वो सेक्स हॉर्मोन्स है. तो टेस्टोस्टेरोन मेल के जो सेकेंडरी सेक्शुअल कैरेक्टर्स को डिवेलप करने में हेल्प करता है, बियर्ड ग्रोथ को डिवेलप करता है, बॉडी ग्रोथ को डिवेलप करता है, ठीक है, बॉडी फीचर्स को कंट्रोल करता है, आवाज को डिवेलप करता है. ये काम किसकी वजह से होते हैं? टेस्टोस्टेरोन की वजह से होते हैं. ऑन द अदर हैंड सेकेंडरी सेक्शुअल कैरेक्टर्स जैसे कि ब्रेस्ट डिवेलपमेंट हो गई या बॉडी डिवेलपमेंट इन फीमेल्स है ना, या फिर ओवरीज की डिवेलपमेंट हो रही है, वो किसकी वजह से हो रही है? वो हो रही है हमारे एस्ट्रोजन की वजह से, ठीक है. तो एस्ट्रोजन एंड टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन इज सिक्रेटेड बाय टेस्टिस एंड एस्ट्रोजन इज सिक्रेटेड बाय ओवरीज. ओके, एस्ट्रोजन की स्पेलिंग कई बुक्स ने ESTROE लिखा होता है, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने ओ डाला है ना आगे, तो आइदर इट इज एस्ट्रोजन और इट इज एस्ट्रोजन, इट इज द सेम थिंग. ओके, सेम थिंग है, सेम हार्मोन का नाम है, डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट लिखा होता है, एंड इसकी प्रोनाउंसिएशन भी सेम है, दैट इज एस्ट्रोजन. ओके, सो यू डू नॉट नीड टू worry about this or get confused about this. The body has a mechanism to maintain its normal state. ठीक है? Whenever there is change in normal state, messages are sent to increase secretions from if there is fall below the normal levels or decrease secretions, that is known as the negative feedback mechanism. Body में अपने आप कोई भी चीज को control करने का feedback होता है. देखो, एस्ट्रोजन अगर किसी भी लड़की में ज्यादा हो रहा है, ठीक है, नॉर्मल अमाउंट में होना चाहिए, दैट इज ओके. टेस्टोस्टेरोन भी नॉर्मल अमाउंट में, एस्ट्रोजन भी नॉर्मल अमाउंट में होना चाहिए. अगर ये एक्सीड कर रहे हैं तो भी प्रॉब्लम हो सकती है, अगर कम हो रहे हैं तो भी प्रॉब्लम हो सकती है. एक्सीड कर रहे हैं तो उसके लिए नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म आता है कि हाँ, हमारी बॉडी को पता चल जाता है कि ये जो हार्मोन है, ये केमिकल है, हमारी बॉडी में बढ़ गया है, ये चीज उससे नुकसान हो रहा है. तो वो क्या करती है? नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म भेजती है, जिसकी वजह से हमारा जो भी कुछ बढ़ गया है वो दोबारा नॉर्मल में आ जाएगा. एग्जांपल, ब्लड शुगर लेवल. अगर ब्लड शुगर लेवल ज्यादा हो गई है, ठीक है, हमने खाना खाया, बहुत सारा मीठा खा लिया, तो हमारे ब्लड में शुगर बढ़ गई, ठीक है, तो इंसुलिन हमारी बॉडी में ज्यादा सिक्रिएट होगा. आप कभी भी टेस्ट करवा के देखना, जब आपने मीठा खाया हो, मीठा खाते ही एक घंटे बाद आप टेस्ट करवाओगे, सबकी ब्लड शुगर है नॉर्मल से ज्यादा आएगी. अगर आप बहुत सारा मीठा खा लोगे, लाइक केक्स खा लोगे, गुलाब जामुन खा लोगे, दो पेस्ट्रीज एंड एक गुलाब जामुन से ही बहुत ज्यादा आ जाएगी आपकी. बट एक घंटे के बाद टेस्ट कराने के बाद, अगर आप 5 घंटे के बाद दोबारा टेस्ट कराओगे, तो आप देखोगे कि आपका ब्लड शुगर है वो जो नॉर्मल हो चुका है. वो कैसे नॉर्मल हो गया? क्योंकि हमारी ब्लड शुगर एक बार बढ़ गई, उसके बाद इंसुलिन की सेक्रेशन हो गई, इंसुलिन ने क्या कर दिया, उसको मेटाबोलाइज कर दिया, उसको मेंटेन कर दिया. इफ देयर इज अ फॉल इन ब्लड शुगर लेवल बिलो नॉर्मल, तो ग्लूकागन है जो वो सेक्रेट होना शुरू हो जाता है. सपोज करो किसी ने खाना नहीं खाया, आप बच्चे जो बेहोश हो जाते हो ना सुबह असेंबली में, मॉर्निंग प्रेयर के टाइम पे बहुत सारे बच्चे बेहोश हो जाते हैं. वो क्यों होते हैं? क्योंकि वो सुबह ब्रेकफास्ट नहीं करके आते हैं. सुबह ब्रेकफास्ट नहीं करके आते हैं सुबह, और होती क्या है, गर्मी. गर्मियों में सूरज क्या करता है, वो हमारी एनर्जी बेसिकली छीन रहा है. वो इवेपोरेशन के प्रोसेस को क्या कर रहा है, ज्यादा कर रहा है. बॉडी हीट हमें ज्यादा दे रहा है, ठीक है. तो हमारी बॉडी की एनर्जी पहले हमारी, जैसे आपका फोन या लैपटॉप है या टीवी है वो ओवर हीट हो जाता है ना, वैसे ही हमारी बॉडी भी ओवर हीट हो जाती है. तो ब्लड का ना एक प्रॉपर शुगर लेवल रहना चाहिए, ना ही उससे कम होना चाहिए, ना ही उससे ज्यादा होना चाहिए. अगर ज्यादा हो रहा है तो इंसुलिन सिक्रेट होगी, अगर कम हो रहा है तो ग्लूकागन सिक्रेट होगी. दोनों ही स्टेट्स हैं जो वो हार्मफुल है, एंड दोनों ही स्टेट्स हैं जो वो जरूरी है टू मेंटेन अवर बॉडी, व्हाट वी कैन से, बॉडी बॉडी प्रॉपर बॉडी मेटाबॉलिज्म या प्रॉपर बॉडी मैकेनिज्म, ठीक है. तो दैट वॉज ऑल अबाउट अवर दिस चैप्टर, एंड कल से हम एक न्यू चैप्टर शुरू करने वाले हैं, दैट इज रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिजम्स. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू सो मच.